हेलो जी फ्रेंड्स, क्या हाल चाल आप सबके। आपका होस्ट एंड दोस्त अमन कुमार आपके लिए लेकर आया एक मंदिर का ब्लॉग जो कि बेहद ज़्यादा पसंद आएगा आपको। मंदिर है मॉडल टाउन। कई लोगों ने देखा होगा उसके बारे में, तो चलिए आज आपको भी दर्शन करवाते हैं उसके। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करते रहिए, ऐसे प्यार करते रहिए, लाइक कमेंट शेयर रुकने नहीं चाहिए। तो चलिए मंदिर की तरफ प्रस्थान करते हैं, आइए। मैं हूं आपकी होस्ट एंड दोस्त आशा। आज मैं और मेरे फ्रेंड मिस्टर अमन मनगोत्रा आपके लिए मॉडल टाउन टेम्पल का ब्लॉग लेकर आए हैं जो कि अमृतसर सिटी में स्थित है। तो फ्रेंड्स, ये है टेम्पल की मेन एंट्रेंस। ये है महर्षि वाल्मीकि जी। फ्रेंड्स, ये टेम्पल बहुत ही खूबसूरत है। हम आपको यहाँ पे बहुत सारे देवी देवताओं के दर्शन करवाएंगे। ये है माता श्री अर्ध कुमारी जी और ये माता सरस्वती जी हैं। ये महात्मा बुद्ध और श्री कृष्ण जी जो कि यहाँ पर शयन मुद्रा में लीन है। फ्रेंड्स, ये है गर्भजून की गुफा और ये श्री राम दरबार है। कहते हैं कि जब श्री राम ने लंका पर चढ़ाई करनी थी उस टाइम पर भगवान श्री राम ने यहाँ पर भोलेनाथ की पूजा की थी। और फ्रेंड्स, ये है गर्भजून की गुफा का भीतरी दृश्य। बाहर का दृश्य हम आपको पहले ही दिखा चुके हैं। फ्रेंड्स, ये गुफा बहुत ही खूबसूरत है। अगर कभी आपको टाइम मिले तो आप भी इस मंदिर के दर्शन करने के लिए ज़रूर आना। आपको ये मंदिर बहुत अच्छा लगेगा, एकदम से मन को शांति देने वाला। फ्रेंड्स, ये हैं श्री भगवान जगन्नाथ, बलभद्र और सुभद्रा जी। ये है महात्मा बुद्ध जो कि यहाँ पर ध्यान मुद्रा में है। ये हैं श्री वेंकटेश्वर जी महाराज। फ्रेंड्स, ये हैं श्री माता लाल देवी जी जिनके नाम पर ये मंदिर बना हुआ है। इसे श्री लाल देवी माता मंदिर भी कहते हैं। ये शेषनाग और भगवान भोलेनाथ का शिवलिंग। फ्रेंड्स, यहाँ पर इतने सारे देवी देवता हैं जिनके तो हमें नाम भी नहीं पता। ये भगवान भोलेनाथ, हर हर भोलेनाथ की। और ये है माता कामाख्या देवी जी। फ्रेंड्स, अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक सब्सक्राइब एंड शेयर जरूर कीजिए। धन्यवाद।